दोस्तों आपने देखा होगा कि इस तरह का जो ईयरफोन नेक बैंड होता है ब्लूटूथ का, इसका जो होता है, इसका जो वायर होता है, केबल जो लेफ़्ट साइड राइट साइड जो होता है, ये टूट जाता है, ख़राब हो जाता है यहाँ से, और आवाज़ आता है कभी नहीं आता है। तो अगर इस तरह का दिक्कत आपके साथ भी होता है तो दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से देखिए, शुरू से लेकर अंत तक देखिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि कुमार और आप देख रहे हैं मिस्टर TRT यूट्यूब चैनल। दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पर और इस वीडियो में। तो क्या करेंगे हम दोस्तों, एक ईयरफोन लेंगे कोई सा भी जो ख़राब पड़ा हो। जैसे कि ये सैमसंग का ईयरफोन लीड है, ये ख़राब हो चुका है। इसका ये देखिए सैमसंग है ये, और इसमें जो इसका स्पीकर वगैरह ख़राब हो चुका है। इसका जो वायर है ये मजबूत है, नीचे की साइड जो वायर होता है काफ़ी मजबूत होता है, और ये देखिए काफ़ी पतला होता है, इसके मुकाबले में काफ़ी मोटा है। और इसमें 4 वायर होते हैं, ठीक है। एक ग्राउंड का होता है, 2 ऑडियो का होता है, एक माइक का होता है और लेफ़्ट राइट ऑडियो का होता है। तो कुल मिला के 4 वायर होते हैं। तो हम क्या काम करेंगे, इन चारों में से 2-2 अलग अलग बांट देंगे, ठीक है। 2 लेफ़्ट साइड के लिए, 2 राइट साइड के लिए, इस तरह से हम बनाएंगे। तो सबसे पहले क्या काम करेंगे, इसको इसके साइज के बराबर का कटिंग कर लेंगे, थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखेंगे क्योंकि छिलने में छोटा बड़ा हो सकता है। तो बराबर से 2 इस तरह से हम 2 कटिंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम बराबर करेंगे और काटेंगे। तो कुछ इस तरह से हमने दोनों को बराबर बराबर काट लिया है। आप थोड़ा सा साइज बड़ा रखिए, ठीक है। उसके बाद क्या काम करेंगे, इसका जो स्पीकर है यहाँ से हम छोटा सा पेचकस की मदद से आराम से इसको खोल लेंगे। ये थोड़ा सा टाइट होता है तो इसको हल्का सा प्लास से दबाएंगे तो खुल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने खोल लिया है और इसके वायर को निकाल के, और जो वायर है हमारा, इससे हम सोल्डिंग कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो वायरिंग निकालेंगे आप तो बड़े हिसाब से लगाएं, क्योंकि गर्म होते ही ये इसका जो तार है टूट जाता है, ख़राब हो जाता है, तो हिसाब से करें। अब मैं इसको निकाल देता हूँ। अब देखिए इसको हमें इसमें लगाना है, लेकिन इसकी साइज़ काफ़ी मोटा है, ठीक है, ये इसमें नहीं जाएगा। तो क्या काम करें, इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे किसी पेचकस या चिमटे की मदद से, ठीक है। हल्का सा बड़ा कर लेंगे। उसके बाद इस वायर को थोड़ा सा हम हीट करेंगे और खींचेंगे हल्का सा, ठीक है। खींचने से क्या होगा, थोड़ा सा आगे पतला हो जाएगा। उसके बाद इसमें हम डालेंगे आराम आराम से घुमा घुमा के, और इसको ऊपर खींच लेंगे। अब इसको आयरन की मदद से इसके जो ऊपर का प्लास्टिक कवर है इसको हटा देंगे। यहाँ पर आप ब्लेड वगैरह ना लगाएं, ठीक है, नहीं तो टूट जाता है। बहुत ही हल्का तार होता है इसका, इसलिए हम आयरन की मदद से इसको हटाएंगे। ये इस तरह से क्या काम हो जाने के बाद अब इसमें देखेंगे 4 तार है, ठीक है। तो कोई सा भी 4 को अलग अलग 2 कर लेंगे, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कौन कौन से वायर को आपस में आपने जोड़ा है। तो मैंने रेड वाला और गोल्डन वाले को एक साइड और ग्रीन वाला और ब्लू वाले को एक साथ रखा है। उसी तरह से दूसरे साइड भी हमें रखना है, तो इसका ध्यान रखें। अब इसके बाद हम इस पर सोल्डिंग कर देंगे, थोड़ा सा आयरन रख कर हीट करेंगे तो इस पर सोल्डिंग हो जाएगा। इस पर जो प्लास्टिक चढ़ा होता है वो जल जाएगा, कोटेड जो होता है इसका कोटिंग किया, वो सारा जल चुका है और इस पर सोल्डिंग हो गया है, ठीक है। अब इसके बाद इसमें स्पीकर हम जोड़ देंगे। तो इस तरह से हमने स्पीकर को जोड़कर अब इसको हम बंद कर देंगे। अगर ये आराम से नहीं चिपक रहा है तो आप इस पर एल्फी भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से लगाने के बाद देखिए ऐसा बन गया है। इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेंगे। तो ये देखिए दोनों को मैंने बना लिया है बहुत ही फास्ट। अब इसका जो बॉडी है इसमें हमें कनेक्शन करना है। तो ये भी सिंपल है दोस्तों, जहाँ से आप निकालेंगे वहाँ आराम से इसको जोड़ लीजिए, ठीक है। तो इसको मैं फटाफट निकाल लेता हूँ, और यहाँ पर ये कागज़ का टेप लगा होता है सब में लगभग, तो इसको निकाल लेंगे और इसको लगाएंगे। तो अब इसमें भी क्या है दोस्तों, साइज़ थोड़ा सा बड़ा है तो पेचकस वगैरह से करके बड़ा कर लेंगे और इसको डाल देंगे, और इसी तरह से आयरन लगाकर इसके तार को छील लेंगे। छीलने के बाद आपको ध्यान रखना कौन कौन सा वायर आपने किया था। उसमें मैंने रेड वाला, गोल्डन वाला, ब्लू वाला अलग अलग किया था। उसी तरह से इधर भी अलग अलग करना है। ये देखिए
और अच्छी तरह से इसको लपेट देंगे उंगली से, ठीक है। और उसके बाद सोल्डिंग करेंगे और फिर उसके बाद जोड़कर टेप मार देंगे, ठीक है। बैटरी आराम से सेट कर देंगे और ये हमारा बन गया, ठीक है। अब इस पर कवर लगा देते हैं। इसी तरह से हमें दोनों में करना है। ये देखिए, इस पर एक कवर लगा देते हैं ईयरबड। इस तरह से हमें इसमें भी करना है और इस तरह से हमने दोनों को बना दिया। अब देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने और काफ़ी मजबूत है दोस्तों। अब आप इसको यूज करके देखिए, जो पहले आपका बार बार टूट जाता था, ख़राब हो जाता था, आवाज़ एक में आता था एक में नहीं आता था, अब इस समस्या से आप फ्री हो गए हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसी तरह से वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए। इस चैनल पे ढेर सारे इस तरह का वीडियो बना हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। जब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय दोस्तों।